छलांग लगाने का मुजाहरा कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, तमाम दोस्तों को वेलकम करते हैं। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल डिस्कवर मलोट और मेरा नाम है मोहम्मद तैयब। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट करें, लाइक करें और घंटी के बटन को ज़रूर ऑन रखें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। हम डिस्कवर करते रहेंगे मुख्तलिफ़ प्लेसेस, मुख्तलिफ़ लोगों से बातें करेंगे, मुख्तलिफ़ जानेंगे कुदरत की हसीन वादियों को। इसके अलावा हमारा फेसबुक पर भी ऑफिशियली पेज है डिस्कवर मलोट के नाम से, जिसके तकरीबन 5,500 के लगभग फॉलोअर हैं और उस पर भी जाएं, फॉलो करें इस पेज को। और आज हम डिस्कवर करने जा रहे हैं एक इंटरेस्टिंग जगह जो नेचुरली स्विमिंग पूल है। ये बारिशों के दिनों में ही होता है इस तरह, तो जहाँ पे हमारे नौजवान जो हैं वो बड़े शौक़ से जाते हैं और नहाते हैं, गर्मी को दूर करते हैं। चलें जी, आएँ आपको लेके चलते हैं एक नेचुरली जो कुदरती स्विमिंग पूल बना हुआ है उस पर। चलें जी आएँ। जहाँ हम मौजूद हैं एक छोटे से तालाब पर जिसे हम अपनी ज़बान में डाब कहते हैं और ये जवानों का आप मुज़ाहरा देखेंगे कि किस तरह ये इस तालाब में नहाते हैं और ये छलांगे लगा रहे हैं। आप ये मुलाहिज़ा आप कर सकते हैं, ये चेक कर सकते हैं जी। हमारे जवान जो है ये छलांगों का मुज़ाहरा कर रहे हैं। तो इसकी ये देख सकते हैं जी, और ये दूसरी और ये तीसरी छलांग, इसे हम अपनी ज़बान में डाइव छलांग लगा कहते हैं जी। और ये अभी नहा रहे हैं इस टाइम और सामने आप व्यू चेक कर सकते हैं, क्या खूबसूरत नज़ारा है। और अब ये दोबारा मुज़ाहरा आप देख सकते हैं, जवान अब दोबारा मुज़ाहरा कर रहे हैं डाइव छलांगों का। तो ये हम आपको मनाज़र दिखा रहे हैं और इसका एक खूबसूरत व्यू। ये है तो एक छोटा सा तालाब लेकिन इसकी गहराई काफ़ी ज़्यादा है। तो ये छलांगे लगाते हैं लेकिन पाँव जो है नीचे नहीं लग रहा। ये देख सकते हैं आप, पांचों एक दफ़ा छलांग लगाने का मुज़ाहरा कर रहे हैं। ये हमने आपको एक कुदरती जो स्विमिंग पूल है उसकी वीडियो आपको दिखाई और ये नौजवानों का एक मुज़ाहरा हमने आपको दिखाया है। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब लाजमी करें और घंटे के बटन को लाजमी ऑन रखें। इस पेज को, इस चैनल को ज़रूर प्रमोट करें। तमाम दोस्तों का शुक्रिया।